नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राजेश और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। सबसे पहले अगर आप अभी तक चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको हमारी नई वीडियो सबसे पहले मिल सके। आज का विषय है सर्दी, खांसी और जुकाम के लिए घरेलू काढ़ा। दोस्तों, मौसम बदलते ही जुकाम, खांसी और शरीर में सुस्ती लगना बहुत आम बात है। ऐसे समय में घर का काढ़ा बना हुआ कई लोगों को राहत देता है और शरीर को भीतर से गर्माहट पहुंचाता है। आज मैं आपको एक ऐसा आसान और ज़्यादा मशहूर घरेलू नुस्खा बताने वाला हूं जिसे आप घर पर ही बहुत सरलता से बना सकते हैं। सामग्री: 2 से 3 तुलसी के पत्ते, थोड़ा सा अदरक हल्का कुचा हुआ, 1 चुटकी दालचीनी, 3 से 4 काली मिर्च कुटी हुई, 1 गिलास पानी। कैसे बनाएं? सबसे पहले एक पैन में 1 गिलास पानी डालें। पानी में तुलसी के पत्ते डाल दें। अब अदरक को हल्का सा कूट कर डालें। यह गले और छाती की जकड़न में काफ़ी आराम देता है। इसके बाद 1 चुटकी दालचीनी डालें जो काढ़े को स्वाद और गर्माहट दोनों देती है। अब 3 से 4 काली मिर्च को हल्का कूट कर डालें। काली मिर्च खांसी में काफ़ी राहत देती है। इस मिश्रण को 5 से 7 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। जब पानी थोड़ा सा कम हो जाए और सुगंध आने लगे तब इसे छानकर किसी कप में निकाल लें। थोड़ा गुनगुना होने पर इसे धीरे धीरे सिप करें। दोस्तों, ध्यान रहे यह सिर्फ एक घरेलू नुस्खा नहीं। अगर आपकी तबीयत ज़्यादा खराब है, बुखार लगातार बना हुआ है या सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं हूं आपका अपना दोस्त राजेश। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।